तो गाइस आपको मालूम है राम क्यों आया? ये देखो नहाना है राम को हमारे। ये हमारे राम जी जा रहे हैं नहाने। नहा लो, ये गिन ना जाए कटोरा। पकड़ लूँ? पकड़ ली, जाओ नहा लो नहा लो। ये हमारा राम नहा रहा है, देखो देख लो, नहा लो नहा लो नहा लो। इतनी पकड़ा हूँ मैं, गिर जाओ। भाई जो पूंछ कितनी बड़ी है उसकी, जो देख लो। शाम जो इस मॉर्निंग में नहा ली थी कि राम ही रह गया था। ये भी आई थिंक नहा लिया, नहीं नहाएगा अभी और। गाइस वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल अपने चैनल को सब्सक्राइब करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग। मुट्टू मुट्टू मुट्टू। गाइस थैंक्स फॉर वॉचिंग। पिट्टू चूलू मेरी पिट्टू। ठीक है, ओके फ्रेंड्स, हो गई।